पुरानी खांसी है, नई खांसी है, बच्चों की खांसी है, बूढ़ों की खांसी है, जवानों की खांसी है, किसी की भी खांसी है, आपको क्या करना है, ये खांड रखी है हमारे सामने, जितनी खांड उतनी फिटकरी, दोनों को मिलाकर खरल करो। खरल करके शीशी में रख दो, उस पर लिख दो फिटकरी और खांड का चूर्ण खांसी के लिए, और बस उसकी 2 मक्खी 3 मक्खी के दाने के बराबर चौथाई चम्मच ये गर्म दूध के साथ, गर्म पानी के साथ या शहद के साथ चटाइए। आपकी खांसी 15 दिन में गायब हो जाएगी। और नई खांसी है 1-2 दिन में, 3 दिन में चली जाएगी। बूढ़ों की खांसी है उसमें भी 15 दिन में आप